नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल कार पॉइंट हिंदी के एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज का जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास ऑल्टो K10 या ऑल्टो 800 है तो आपने कभी फील किया होगा जब गाड़ी थोड़ी पुरानी हो जाती है या फिर जो है कुछ गाड़ियों में, नई गाड़ियों में भी जो है डैशबोर्ड से कुछ आवाज़ आती है या फिर जो है डोर पैनल वगैरह से आवाज़ आती है। तो आज मैं आपको बताऊंगा जो डैशबोर्ड से साइड से आपको यहाँ पर जो है आवाज़ जब सुनाई देती है तो वो आवाज़ कहाँ से आती है। बहुत से मित्र कह रहे थे कि हमारे डैशबोर्ड के जो ग्लव बॉक्स है उसमें से आवाज़ आती है, जबकि हमने सब जगह चेक किया तो जो आवाज़ है वो नहीं जा रही, या फिर ड्राइवर साइड यहाँ पर जो डैशबोर्ड होता है यहाँ से आवाज़ आती है साइड से, लेकिन चेक करने पे ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट भी नहीं हो रही है। तो मैं आपको बता दूं कि जो हमारी गाड़ी का ए पिलर का ये जो पार्ट होता है, ये जो अंदर का कवर होता है और जो डैशबोर्ड का ये पार्ट होता है, इसके बीच में जो गैप होता है यहाँ से आवाज़ आती है ज़्यादातर केसेस में। मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा ही होगा आपके साथ भी, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ज़्यादातर केसेस में ऑल्टो और ऑल्टो K10 जिसका डैशबोर्ड अभी लगभग सेम ही है, तो उसमें यही जो है प्रॉब्लम आ रही है। यहाँ पर आप देखेंगे, अगर मैं इसको यहाँ पर ठोकूँगा तो देखिए आवाज़ किस तरह की आएगी। ये दोनों जो पार्ट है आपस में टकराते हैं, इस वजह से जो है यहाँ पर आवाज़ आती है। और मेरी गाड़ी में जो है मैं आपको बता दूं इस तरफ ज़्यादा प्रॉब्लम थी, यहाँ पर जो है ज़्यादा आवाज़ आती थी। तो यहाँ का जो ये जो आप देख रहे हैं ये काफ़ी हिल सा भी रहा है। देखिए माइक चूँकि मेरे कॉलर में लगा है इसलिए आपको शायद कम सुनाई दे रहा होगा, लेकिन यहाँ पर मैं क्लियरली जो है देख सकता हूँ ये जो पार्ट है ये हिल रहा है। इसी वजह से जो है जब गाड़ी ख़राब रास्तों में चलती है या दचके में जाती है तो ये आवाज़ करता है। तो इसका जो सलूशन है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर जो है मैंने एक टेप का जो है टुकड़ा लिया है, 3M का टेप है। तो इसको जो है मैं यहाँ पर इस तरफ जो है फंसा दूँगा इस तरह से। तो यहाँ पर फंसाने के बाद जो है ये अंदर नहीं जाता और उसके बाद जो है आवाज़ भी नहीं आ रही है। देखिए अभी जो है आवाज़ नहीं आ रही है, पहले यहाँ पर जो है आवाज़ आ रही थी और ये जो पार्ट है बहुत ज़्यादा हिल रहा था, तो अभी जो है ये हिल भी नहीं रहा है। तो अगर आपकी कार में अंदर डैशबोर्ड के इस तरफ से आवाज़ आ रही है तो फिर जो है आप इस तरह से इसको सही कर सकते हैं। और जब डोर में से आवाज़ आती है दोस्तों, तो कभी कभी होता क्या है कि जो डोर है उसके अंदर की जो फिटिंग होती है उससे आवाज़ आने लग जाती है, तो उसको आपको चेक कराना पड़ेगा। लेकिन जब आपकी कार के डैशबोर्ड से या ऊपर से यहाँ से कहीं आवाज़ आती है तो आप कंफ्यूज हो जाते हो, तब जो है आपको ये चीज़ ज़रूर चेक करनी है। यहाँ पर जो आप ठोकेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आवाज़ यहाँ से ही आ रही है। जो ए पिलर का अंदर का जो कवर है यहीं से आवाज़ आती है। देखिए इस पिलर में भी आवाज़ है, लेकिन यहाँ पर जो है हल्का हिल रहा है ये, लेकिन ज़्यादा जो है यहाँ पर आवाज़ नहीं आती जब दचके में मेरी गाड़ी आती है। लेकिन इस तरफ से आवाज़ आती थी, तो मैंने जो है इसको फाइंड किया और उसके बाद जो है ये सलूशन देखा, क्योंकि इसकी जो फिटिंग होती है ना वो कुछ समय के बाद लूज हो जाती है, या फिर जब हम इसको खोलते हैं या फिर जो है गाड़ी दचकों में चलती है तो डैशबोर्ड और इसकी जो फिटिंग है वो लूज होने की वजह से जो पार्ट है आपस में टकराते हैं। ये जो पार्ट आप देख रहे हैं अलग कलर का, ये जो अलग ये देख रहे हैं अलग कलर का है, तो ये जो है यहाँ से टकराने की वजह से आवाज़ आती थी इसमें, तो अभी जो है ये आवाज़ बंद हो गई है। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी। अगर आपकी कार के डैशबोर्ड से में इस तरह की आवाज़ आती है तो आप इसको जो है इस तरह से ख़त्म कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये छोटी जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।